याकूब भाई ये कौन सा रेफ्रिजरेटर लेकर आ गए, जरा दिखाइएगा इसके बारे में डिटेल ये बताइए। डॉलन्स कंपनी का है, एस मॉडल है। ये अवेंटे सीरीज के बाद जो नया लेटेस्ट मॉडल है। 12 साल कंप्रेसर की वारंटी है, और इसके अंदर भी एक्रेलिक ग्लास 12 साल कंप्रेसर की वारंटी, और 1 साल पार्ट्स की है, और एक इसके एक्रेलिक ग्लास है जिसमें जो है ना वो जैसे पहले जो शेल्फें आती थी, जी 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 जी, ये इस चीज की बात कर रहे हैं आप। ये पहले हमारे घर की जो रेफ्रिजरेटर है उसमें ये लोहे की जाली है। जी जी बिल्कुल ऐसा ही, तो और वाइड शेल्फ है, बड़ी खुली इसके अंदर जगह है, वाइड फ्रिज है, और इसके अंदर जो है ना याकूब भाई ये तो बहुत प्यारा है, बहुत प्यारा है, और कलर भी बहुत अच्छा है इसका। ठीक है याकूब भाई, थैंक यू।